जय श्री कृष्ण। How did Footman sir? Yeah.
हर शिव के बारे में चर्चा किए सो हम हर हर महादेव कर दिए। We gaan weer over naar het volgende stuk. Bedankt voor de prachtige kirten. Iedereen heeft er genoten van. En we gaan de komende dagen verder genieten van onze gegarandeerde kirtanias. Zeker fijn hier te hebben om ons een verder belevenis te geven. Zoals jullie het eerste gedeelte gehoord hebben, hebben we vandaag over Bhagwan Tattwa gehad. En we hebben verschillende manieren proberen toe te lichten wat er werkelijk in de Bhagavad Gita staat. In zoverre hoe de Bhagavad Gita Sri Krishna zelf spreekt als het over Bhagwan gaat. Waar alle Devi Deotas en vannacht was wat we net gehoord, Harhar Mahadev, hoe Mahadev Vaishnava Atasambho is, genadig is, de grootste Vaishnava is. Zonder de genade van Mahadev kunnen we niet eens tot Krishna komen. Daarom wordt er geacht dat we altijd en alle tijden vereerwaardigen alle Devi Deutas, inclusief Mahadev, die boven staat, boven de Devi Deuta staat, altijd moeten eren. Maar de vraag is, welke ering, welke begeleiding en tot waar moeten we komen om Bhagwan te kunnen bereiken, welke genade daar relevant is. Wanneer wij tevreden zijn met alleen in Suriname te blijven, terwijl we elders ook kunnen gaan met vakantie, dan zeg je oké, prima. Maar wanneer we weten dat er elders meer te beleven valt, en de potentie, de mogelijkheid daarover is, en ook de middelen daarvoor zijn, is het zonde als wij die middelen niet gebruiken om daar te komen. Probeer te begrijpen wat ik probeer te zeggen. Daarom zegt Krishna ook heel duidelijk: Aham sarvasya prabhavo matta sarvam pravartate iti vada paja bhakti mam bhuta bhava samanvita. Dat van alles, van iedereen, ben ik Prabhu. En in verschillende lila's, in verschillende manieren tentoonstelt ook de Devi Deltas, inclusief zelf Mahadev, hoe hij Ramchandra aanbidt. Hoe hij Krishna's naam neemt, hoe hij Mahamantra chant. Maar we begrijpen niet alles. We zien ook dat Ramchandra ook Shivji Puja doet, Lingas. Hoe kan dat? En daaruit concluderen we Steven. Prabhu van Ram is Shivji. Allebei vanuit Bhavna moeten we begrijpen dat Bhagwan altijd zijn Bhaktas vereert. En de Bhaktas altijd Bhagwan vereert. Als een Bhakta, een Param Bhakt, zoals Hanuman en Ramchandra bij elkaar komen, dan kan je niet zien wie vereert. Ze omhelzen elkaar. Snap je? Maar als we Hanuman gaan vragen wie is je Prabhu, dan gaat hij duidelijk zeggen Ram. Als je Hanuman gaat vragen, sta jij hoger dan Prabhu? Dan zegt hij nee, dat is een apparaat wat ik aan een Prabhu overtrek. Zo moeten we begrijpen wat de gemoed is tussen de Bhaktas en Prabhu, Bhagwan. Als we die vereering, net als ik geef een voorbeeld, Krishna, die zit Sudhama's voeten te wassen. Wil dat zeggen dat Sudhama Bhagwan is geworden? Maar het is de gemoed die Bhagwan neemt om zijn bhaktas te verheren. Want zijn bhakta is aham bhakta paradino. Ik ben altijd afhankelijk van mijn bhakta, zegt Bhagwan. Ik doe alles om mijn bhakta. Ik kan als Krishna als een chauffeur komen voor mijn bhakta, voor Arjun. Als een chauffeur komt hij. Bhagavad Gita wijst daarvan. Wat de gemoed van Bhagwan is voor zijn bhakta. Maar wij moeten weten wat het onderscheid is tussen bhakt en Bhagwan. Die onderscheid moeten we kunnen maken. We kunnen niet alles kitschiri maken, bij elkaar brengen en zeggen alles is één. Nee.
We moeten begrijpen hoe de gradatie, dat is kennis, dat is gyan, hoe alles in elkaar zit en hoe we ook de hele orgaan moeten respecteren. Maar in de juiste wijze intrede moeten doen in Bhagwan's gemoed. Daarom zegt Bhagwan, Sarva dharma paritacha maam ekam sarva umraja aham tom sarva papi bhyo muksariti maam tucha. Als u denkt dat u aan Devi Devta niet meer aantrekt, dat u daar paap voor doet, zegt Krishna, Masuchaha, ik neem al die zonden tot me. Het enige wat je moet doen is aham sarvasya prabhu matta sarvam pravartate, dat je tot mij toevlucht moet nemen en zelf alle religie opzij kan schuiven en tot mij moet komen. Want waarom? Ik ben die Sanatan Dharma. Ik ben Param Dharma. Ik ben waar het werkelijk om gaat. Als je tot mij komt, dan is, dan heeft u al iedereen tevreden gesteld. Want iedereen aanbidt mij. Daarom, dit soort conclusies moet helder zijn. Als we dit soort conclusies niet helder hebben, dan zitten we te, met alle respect, te beunhazen op het pad van Bhakti. Maar we moeten onder begeleiding komen en de exacte wetenschap, de exacte kennis krijgen. En dat krijg je alleen maar door te horen van een sadhu. Sadhu sangha, sadhu sangha, sarva shastataya, lava mutra sadhu sangha, sarva siddhi. Ik heb het uitgelegd. Dat we een moment met de sadhu, volledige siddhi, sarva siddhi, perfectie kunnen bereiken. En door deze sadhus te associëren, te horen, zal alles geopenbaard worden voor ons. Daarom wil ik niet te veel tijd voor mijn Guruji nemen. Ik wil hem vragen of hij ons verder kan meenemen in Krishna Tattva, Bhagwan Tattva. En dat wij meer begrip kunnen tonen over hoe Bhagwan Sri Krishna zichzelf gepresenteerd heeft in de Bhagavad Gita. Hare Krishna. पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। नमो महावदन्नाय कृष्ण प्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्यनाम्ने गौरतिसे नमः। हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगत्पति उपीशिकाकांत राधाकन्दनोऽस्तुते। तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभो नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि श्री गौर भक्तवृंद। हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। सर्वप्रथम रे गुरुपाद पद्म निमित्त लीला प्रविष्ट विष्णुपाद अष्टोत्तर सदस्य श्रीमद भक्ति वेदांत श्रील वामनगर सिंह महाराज एवं नित्यलीला प्रविष्ट विष्णुपाद अष्टोत्तर सतमद भक्ति वेदांत श्रील नारायण गोस्वामी महाराज जी के अभय चरण कमलों में अनंत कोटि साष्टांग दंडवत ज्ञापन करता हूँ। तत्पश्चात नित्यलीला प्रविष्ट विष्णुपाद अष्टोत्तर सत्यनाथ भक्ति वेदांत सुरत स्वामी महाराज श्री गोविंद गोस्वामी महाराज श्री भक्ति रख श्रीधर गोस्वामी महाराज श्री भक्तमपुरी गोस्वामी महाराज एंड ऑल सीनियर डिवोटीज एंड ऑल वैष्णव वैष्णवीज एंड प्रेजेंटेड ऑल माय रिस्पेक्टफुल गेस्ट। कल आप लोग के निकट मैंने गीता की कथा की प्रारंभ में यह बताया था
ये कुरुक्षेत्र के युद्ध क्षेत्र में रणभूमि में दोनों पक्ष जो है उपस्थित हुए। ये संग्राम जो युद्ध किस लिए हो रहा है इसके बारे में हमें भी थोड़ा पता लगाना चाहिए। कौन युद्ध कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, इसके तात्पर्य भी क्या है, इसके बारे में हम भी कुछ आप लोगों के निकट प्रकाश डालना चाहता हूं। कौरव और पांडवों ये दोनों पक्ष उपस्थित हुए। जो लड़ाई हो रहे ऊपर से हम देख रहे हैं राज्य प्राप्ति करने के लिए, किंतु वास्तव ये सत्य नहीं है। भगवान कृष्ण अर्जुन के ही कहते जा रहे हैं युद्ध क्षेत्र में जय पराजय होना संभव है। ये नहीं है तुम्हारी जय हो जाए उसके पराजय हो जाए, उसकी पराजय हो अब तुम्हारे जय प्राप्त हो, ऐसे नहीं। राज्य प्राप्ति के लिए भी नहीं करे भगवान, क्योंकि अर्जुन ने जब कहा न कांखे विजयं कृष्ण न च राज्य सुखानी च, जब दोनों पक्ष के सैन्यों को देख करके अर्जुन जब विषाद हो गया, विषादग्रस्त हो गए, दुखी हो गए, अर्जुन ये सोच रहे हैं जे मेरे पास गांडी है, अनेक प्रकार के दैव अस्त्र भी है, ब्रह्मास्त्र तक भी अर्जुन के निकट है, समस्त प्रकार के बल जिस पर है, अजस्त्र पार्थ धनुर्धर जहां पर स्वयं अर्जुन भी है और उनके पास सखा कृष्ण है, उनके पास तो सभी प्राप्ति है, विजय तो होने वाला है। किंतु अर्जुन सोच रहे हैं ये सभी लोग तो मर जाएंगे और जितने भी सैन्य लोग आए हैं दोनों पक्ष के इनकी पत्नियां सब क्या हो गई, विधवा हो जाएगी, इनके घर में इतने चीख उठेगा, रोने का चीख उठेगा, क्या बताएं, सब लोग रोते रहे, रक्त खून के जो है नदी प्रवाहित होगा और नाजनी कैसे कैसे होते जाएंगे। अर्जुन इसके सोचते जा रहे हैं, इसीलिए गीता की पहली अध्याय के नाम क्या रखा गया, क्या रखा, विषाद योग, विषाद दुख हो रहे। इसलिए अर्जुन कह रहे हैं नौकांके विजयन कृष्ण नौचार जो सुखानी जो हे सखा कृष्ण, मुझे राज्य नहीं चाहिए न मुझे विजय भी नहीं, मुझे नहीं चाहिए, फायदा क्या हो? जिन लोगों के गोद पर बैठ करके मैंने बड़े हुए भीष्म पितामह जिन्होंने मुझे इतने स्नेह दिया, आदर दिया, गोद में बैठा करके खिलाया, इस सब उनकी बचपन की सारी याद आने लगे। गुरु द्रोणाचार्य जिन्होंने मुझे सारी अस्त्र विद्या की शिक्षा दी, कृपाचार्य द्रोणाचार्य बड़े बड़े सब गुरुवर्ग जहां पर बैठे हुए हैं, ऐसे गुरुवर्ग के मार करके और रक्त खून की नदी की प्रवाहित करके ये राज्य लेकर के क्या करेंगे। इसलिए अर्जुन कह रहे नकांखे विजयन कृष्ण नौच राज्य सुखानी चो, मुझे विजय कुछ नहीं चाहिए, बस भिक्षा वृत्ति करके ही अंतिम समय को मैं व्यतीत कर देता हूं, कुछ नहीं चाहिए। किंतु भगवान अर्जुन के कहने लगे अर्जुन ये रण क्षेत्र है, इसमें जय विजय की तुम क्यों सोच रहे हो,
तुम्हारे कर्तव्य क्या है? मानव जीवन की कर्तव्य ही है और भगवान कृष्ण हम लोग के शिक्षा दे रहे हैं। ये जीवन है, कर्ममय जीवन कहा जाता है। हम ये शरीर जो प्राप्ति किया मिला मुझे प्रयोजन की कर्म के अनुसार, और ये सांख्य भी कहा जाए कर्मभूमि कहा जाता है। ये संसार में हम लोग आए इसे कर्म करने के लिए, कर्मण्य अधिकार अस्ते मा फलेषु कदाचित, कर्म करने तुम्हारा अधिकार है, तुम कर्म की तरफ चलो। ये शोक मोह आदि त्याग दो। शोक मोह में कौन पड़ जाते? निर्बुद्धि वाले, उसके विचार नहीं है, अथवा जिनके पास शक्ति नहीं है, निशक्ति जिसको कहा जाता है, जिसके पास कोई शक्ति नहीं है, वो शोक प्रकाश करते हैं। सूचनादिति सूत्र, संस्कृत में सूत्र किसको कहा जाता है? शोक प्रकाश करते हैं। ये मेरा नहीं है, ये तुम्हारा नहीं है, ये मेरा है और तुम्हारा है, इसके कहा जाता है सूत्र। सूत्र और कुछ नहीं, सूचनादिति सूत्र संस्कृत में कहा जाते क्या? सूचनात् जो सोचते, कहते उत्थिष्ट तो भगवान कर्ण, ये अर्जुन तुम उसके छोड़ो, उठो अपने गांडीव को उठाओ, तुम्हारे कर्तव्य क्या है? प्रतिशोध नहीं, हिंसा की ज्वाला नहीं, अपमान की ज्वाला प्रतिशोध नहीं, धर्म की स्थापन करना तुम्हारे कर्तव्य है। भगवान उस समय उंगली निर्देश किया, गीता में आप लोग शायद देखे होंगे चित्रपट में स्वयं भगवान हाथ को उठा करके उंगली निर्देश करने लगे, हाथ कैसे को देखो, यही लोग तुम्हारी पत्नी द्रौपदी की क्या बोला था, क्या तुम ये भूल गए? एक युद्ध नहीं है, ये नारी जाति के सम्मान को प्रतिष्ठित करना, इसको समझ लिए बस एक शब्द में। भगवान कहे अर्जुन ये युद्ध क्षेत्र नहीं है, इसमें तुम्हारी प्रतिष्ठा करना है, नारी जाति के सम्मान। एक द्रौपदी जो है ये नारी जाति के प्रतीक मान लिया जाए, यू अंडरस्टैंड, ये द्रौपदी के नारी जाति के प्रतीक मान लो बस। इसके सम्मान कहां पर है और असम्मान कहां पर है, इसी को विचार करो। युद्ध तुम्हारी जरूरत नहीं है, युद्ध कंत्र में जय पराजय तो होगा, जैसे फुटबॉल खेलते हैं, ये जरूरी नहीं है। जो पार्टी बहुत अच्छा क्या खिलवाड़ आते हैं ना, वो जय हो जाए ऐसी की बात नहीं, खेल फिर वो भी क्या हो जाता है, हार जाता है। देखे ना वर्ल्ड कप, फुटबॉल वर्ल्ड कप में आप लोग देखे होंगे, सब सोच रहे हैं ये पार्टी बहुत तगड़े पार्टी और बहुत नामी खिलवाड़ है, विश्व क्या बोलते हैं वर्ल्ड चैंपियन, किंतु देखा गया वही हार गए, ये भी देखा गया। युद्ध क्षेत्र है, जय पराजय की छोड़ो, तुम्हारे कर्तव्य क्या है? भगवान उसे उंगली निर्देश करने ले, देखो यही दुर्योधन, यह दुशासन, तुम्हारी पत्नी द्रौपदी को क्या कहा था, क्या भारी सभा में क्या अपमानित किया, क्या तुम वो भूल गए? हिंसा के नहीं, प्रतिज्वाला के नहीं, सम्मान को, मान सम्मान को प्रतिष्ठित करना। और यही दुष्ट के लोग के जो सहायता कर रहे हैं, उनको भी दंड होना चाहिए। इन लोगों ने तुम्हारे घर में आग लगाई, महाभारत हम इसके आने के पहले ही, कुरुक्षेत्र रणभूमि के आने के पहले ही
हम उसको आलोचना करते हैं, क्यों आ रहे हैं युद्ध क्षेत्र में, क्यों भगवान प्रोत्साहित क्यों कर रहे हैं, क्यों कह रहे हैं अर्जुन तुम युद्ध करो, लड़ाई करो। क्या एक दूसरे के लड़ाई करना उचित है क्या? हम तो कहते हैं शांति रखो। ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति, शांति रोस्तु, हित रोस्तु, ओम शांति, ओम शांति, शांति। वेद मंत्र में अंतिम मंत्र ही कहा गया ओम शांति, सब शांति रहते, ठीक है झगड़ा मत करो, शांति। अच्छा ऐसे कहा थी, किंतु यहां पर भगवान, यहां पर भागवत गीता में भगवान क्या करे, उत्थिष्ट उठो, क्लीप के भांति, नपुंसक के भांति सिर नीचा करके निशक्ति होकर बैठ मत, उठाओ गंडी, गीता पढ़ो, देखो क्या बोलते जा रहे भगवान, प्रोत्साहित कर रहे हैं, उनके उठा रहे नहीं, इनको मारो, उंगली निर्देश कर, यही दुर्योधन दुशासन, यही कर्ण सुकुनी शकुनी, भीम के भी विष दे करके मारने के लिए प्रयास किए, तुम्हारे लक्ष्य गृह में आग लगाई, तुम्हारी सारी संपत्ति को हड़प लिया, इसीलिए हमारे शास्त्र में कहा जाता है क्या कहा जाता है, टेररिस्ट, आतताई कहा जाता है, संस्कृत में क्या बोलते हैं, आतताई, और इंग्लिश में क्या बोलते हैं, ऐसे व्यक्ति के मारने से कोई दोष नहीं लगता, गीता में भगवान करे, नहीं तो तुम इसको छोड़ दिया, भिक्षा भिक्षा करके चले गए, कह दिया अर्जुन तो बिल्कुल ऐसे ही था दुष्ट, और भी बढ़ती जाएगा, तुम्हारे कर्तव्य है ऐसे आतताई को विनाश करना, दुष्ट के यदि दंड नहीं दिया जाए, उद्दंड के यदि दंड नहीं दिया जाए, वो उद्दंड और भी बढ़ते जाएगा, इसलिए शासन उसके कहा जाते हो, उद्दंड के दंड देना ही शासक के कार्य है, करना है, गीता में भगवान इसलिए कहते जा रहे हैं, इसलिए कह रहे हैं तुम राज्य प्राप्ति के लिए अथवा विजय के लिए चिंता मत करो, उसके अपने कर्तव्य पालन करो, और मनुष्य मात्र की कर्तव्य पालन करना यह धर्म है, इसलिए गीता की यही पहली कहते जा रहे हैं, कर्मण्ये अधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन, कर्म में तुम्हारे अधिकार है, फल के लिए तुम चिंता मत करो, मानव जीवन की तो यही पहली है, हम कर्म करें, और कुछ लोग कहते हैं हमारे भाग में यदि है तो मिल जाएगा, हम बैठे रहे, इसलिए नीति शास्त्र में कहा जाता है नहि सुप्तस्य सिंहस्य प्रविशन्ति मुखे मृगा, एक शेर बलवान शेर है ना लायन, एक शेर यदि सोचे यदि मेरा भाग में भोजन है तो मिल जाएगा, और नहीं है तो नहीं मिलेगा ही नहीं, हम गुफा में छुप करके बैठे रहे, क्या उस शेर के मुंह में हिरण घुस जाता है क्या, प्रवेश कर जाता है, क्या करना पड़ता है इसको, उसके भी प्रयास करना पड़ता है, भगवान हमारे हाथ दिए हैं, पैर दिए, बुद्धि दिए हैं, विचार दिए हैं, क्या हम कर्तव्य नहीं करेंगे, काम नहीं करेंगे, क्या बैठे रहेंगे, इसलिए नीति शास्त्र में भी कहते हैं, श्लोक में कहा जाता है नहि सुप्तस्य सिंहस्य प्रविशन्ति मुखे मृगा, एक सोए हुए शेर के मुख में जैसे हिरण भोजन के रूप में प्रवेश नहीं कर जाते, एक बलवान शेर के भी कार्य करना पड़ता है, सम करना पड़ता है अपने आहार के लिए, उसी प्रकार कोई कह दे मुझे कर्म करने की जरूरत नहीं है, यदि भाग में है तो मिल जाएगा, ऐसे भगवान जब हमें बुद्धि दिया, विचार दिया, शक्ति दिया, उसकी व्यवहार करना चाहिए, प्रयोग करना चाहिए,
गीता में ये भी बताते जा रहे हैं। गीता की सार इतने सुंदर सुंदर उपदेश है, इसको अपने जीवन में हम उठाए, जीवन में लेकर के आ जाए, कर्तव्य हम करें, पालन करते चले। इसलिए भगवान करें, हे अर्जुन तुम उठो, और एक अंधकार घर है, मैं उदाहरण देता हूं, जैसे एक अंधकार घर, चारी दीवार लगा हुआ है अंधकार, उस अंधकार को कैसे नाश करोगे आप, दूर कैसे करोगे आप बताइए, दीवार के तोड़ दो, डेमोलिश कर दो साहब, देखो अंधकार हट जाएगा, सूर्य के रश्मि अपने आप आ जाएगा। तात्पर्य क्या है, भगवान उंगली निर्देश करके कह रहे हैं, ये दुर्योधन दुशासन मानो अंधकार के प्रतीक है, पाप की मूर्ति है और कुछ नहीं। गीता की यदि हम अध्ययन करें, डीपली एनालाइज करें, ये दुर्योधन दुशासन है क्या चीज, ये साक्षात पाप की मूर्ति है और कुछ नहीं, और वही पाप के जो घिरे घिर करके रखे हैं, अनेक पाप के जो सहायता कर रहे हैं वो भी पापी है। एक व्यक्ति घर में आग लगाए और दूसरी व्यक्ति उसके घर के आग लगाने में उसके सहायता की, दोनों ही अपराधी है, जज जो है दोनों की अपराध मान करके उसके दंड दे। ठीक उसी प्रकार भगवान करें, हे अर्जुन ये दुर्योधन दुशासन साक्षात मनो पाप की मूर्ति है, अंधकार है, पाप के अंधकार है, डार्कनेस, और वही डार्कनेस कैसे आए, ये देखो तुम्हारे पितामह भीष्म पितामह हैं, द्रोणाचार्य गुरु, क्या उस भरी सभा में यही द्रोणाचार्य थे कि नहीं थे, जिस समय द्रौपदी के वस्त्र हरण हुए, नग्न करने के लिए प्रयास के लिए, महाभारत आप जानते हैं, क्या उस समय भीष्म पितामह एक शब्द बोले, हे दुर्योधन तुम क्या कर रहे हो, उसके बोलने का भक्त था कि वो श्रेष्ठ है वंश में, क्या एक शब्द बोले, सिर को नीचा करके बैठे हुए थे, क्या तुम्हारे गुरु यही द्रोणाचार्य उसी सभा में थे कि नहीं थे, क्या एक शब्द बोले, कोई प्रतिवाद किया, हम कभी कभी एक शब्द बोलते हैं, भीष्म पितामह मत बनो, बनो किसके, भीम जैसे बनो, एक पहलू किसने प्रतिवाद किया था उस सभा में जानते हैं आप लोग, किसने, भीम ने, भीम तो गदा उठाई और मैं चकनाचूर कर देता हूं, किंतु युधिष्ठिर से साक्षात धर्म की संत साक्षात मूर्तिमान है, भगवान के ऊपर संपूर्ण रूप में सरेंडर है, इसलिए युधिष्ठिर महाराज ने भीम को संत कराया, दूसरी किंतु प्रतिवाद तो क्या, देखो मैं एक सीधी बात बताता हूं, घास के ऊपर आप चलते हैं ना, है शायद आपके घर के सामने जो है वो क्या रहते हैं, लोन रहते हैं, छोटे छोटे घास होता है, अच्छा घास के ऊपर जब आप पैर रखते हैं खाली पैर, क्या घास के छोटे छोटे अंकुर जिसको कहते हैं सुई के भाजी, क्या आपके पैर में चुभते नहीं है, वो भी प्रतिवाद करते हैं, कर नहीं पाएंगे, आपके पैर पे इतनी शक्ति है घास कुछ कर नहीं पाएंगे, तब भी वो प्रतिवाद करते हैं कि मुझे क्यों आप दबा रहे हो, घास के जो छोटा जो अंकुर जो है सुई के भांति लगता है, हम कर नहीं पाएंगे ठीक है, किंतु प्रतिवाद करने के तो हमारे अधिकार है,
मेरी जो कहते जा रहा हूं आप थोड़ा मंथन कीजिए, थोड़ा विचार कीजिए कि उस हरी सभा में भगवान यही कह रहे हैं अर्जुन, उस सभा में यही गुरुजन बैठी हुए थे, क्योंकि भागवत एक गीता की प्रथम अध्याय में विषाद योग में गुरु अर्जुन ने यही तो बताया गुरु न हत्वा, ऐसे गुरुवर्ग की हत्या करके मार करके मेरा कौन सा फल प्राप्ति होगा। इसलिए भगवान कह रहे नहीं, हत्या की बात नहीं, दंड के दंड देना और न्याय के विरुद्ध में प्रतिवाद करना ये तुम्हारे कर्तव्य है। जैसे मैंने उदाहरण दिया अंधकार घर में सूर्य की रश्मि प्रवेश कराने के लिए जैसे दीवार के तोड़ दिया जाता है तब तो रश्मि आएगा, अंधकार नाश होगा, प्रकाश रश्मि आएगा। ठीक उसी प्रकार दुर्योधन दुशासन कर्ण शकुनी ये सब मानो साक्षात अंधकार व पाप की मूर्ति है, और यही पाप को कौन घेर करके रखे है दीवार, यही तुम्हारे भीष्म पिता हूं जिसे कवच पहने हुए हैं। कौन सा कवच पहने हुए हैं? इच्छा मृत्यु। महाभारत में इच्छा मृत्यु, अपने इच्छा के अनुसार वो मृत्यु वरण कर सकते हैं, उसे कोई मार नहीं सकते। जब तक वो जीवित रहेगा तब तक ये युद्ध चलते ही रहेगा। प्रधान सेनापति बने क्यों, तुम्हारे कर्तव्य है इसको पहले, और ये तुम्हारे गुरु द्रोणाचार्य उसी सभा में तो थे, ये भी सहायता। इसलिए भगवान उंगली निर्देश करके यही उपदेश दिया, कहते हैं हमें कर्तव्य। गीता की पहली और द्वितीय अध्याय में हम ये शिक्षा प्राप्त करते हैं हम जीवन में कर्तव्य की तरफ चलें, ड्यूटी एंड रेस्पॉन्सिबिलिटीज, हम जीवन में कर्तव्य की तरफ चलें। जो मनुष्य कर्तव्य पालन नहीं करता है, हमारे शास्त्र में कहा जाता है पशु है एनिमल्स, एनिमल्स की कोई दायित्व नहीं है, नो रिस्पॉन्सिबिलिटीज, नहीं ईटिंग स्लीपिंग डिफेंडिंग एंड मेटिंग आहार निद्रा भय मैथुन च समान एतत् पशु भी नराणाम धर्म ही तेषां अधिक विशेष धर्मेन हीना पशु भी समान। मनुष्य और पशु में इतना ही अंतर है, चार विषय में कहते हैं आहार भोजन करते हैं, हम लोग सब भोजन करते हैं, आहार पशु भी आहार करते हैं, आहार निद्रा हम भी सो जाते हैं पशु भी सो जाते हैं, आहार निद्रा भय मृत्यु भय सबके पास है, हम डरते हैं पशु भी डरते हैं, और पुत्र संतान आदि पालन पोषण उनके लिखा पढ़ा सिखाना उसके सब कुछ करना ये भी पशु में भी दिखा जाता है। एक बिल्ली भी शायद आप लोग देखे होंगे, एक बिल्ली अपने छोटे बच्चा के जो है वो सिखाती है कैसे चूहा को पकड़ना, कभी कभी आप देखे होंगे शायद ध्यान से आप देखोगे ये बिल्ली क्या करती है एक चूहा को पकड़ करके लाती है और अपने बच्चा के सामने रख देती है और आंखों के इशारे के द्वारा बच्चों के सिखाती है कैसे शिकार करना। और प्राणियों में जीवों में ये भी नियम है, क्या पशु हो पक्षी हो सब मनुष्य सभी में ये चार नियम दिखाई जाता है। क्या क्या बोला? आहार भोजन निद्रा सो जाना भय और पालन पोषण लालन पासन, जैसे हम भी मनुष्य है करते रहते हैं अपने के गर्व अनुभव करते हैं, कहते महाराज मेरा बेटा बेटी एमए पीएचडी हो गया, फलाना घर में शादी कर लिया, बड़ा मकान बांध लिया बना लिया कर लिया, मैंने आपने क्या किया,
है? आपने क्या किया? हो सकता है आप बड़ी कोठी भी बना ली, किंतु उस कोठी को एक दिन छोड़ करके जाना पड़ेगा। जहां पर जाना है वो कोठी को आपने तो बनाया नहीं, और इस कोठी को बना ली और इस कोठी को आप छोड़ करके जाओ। तात्पर्य क्या है? हमको जाना है भगवान की तरफ। हम भगवान की तो भजन नहीं किया, अरे कितने जन्म हमने ऐसी किया सभी सब। ये भी शिक्षाएं हैं, धन संपत्ति जो कुछ भी है। जाना तुझको क्या है, इसके बाद दान जाना तुझको पड़े अकेला, भजले हरि का नाम रे कृष्ण नाम तो भजले मनुआ, ये भाव सागर तर जाएगा। जाना तुझको पड़े अकेला, भजले हरि का नाम रे कृष्ण नाम तो भजले मनुआ, ये भाव सागर तर जाएगा। मनुआ मीन्स माइंड, वो मन। एक दिन तुमको सब कुछ छोड़ करके जाना ही पड़ेगा। करोड़पति बन जाए, मिलियन ट्रिलियन कुछ भी हो जाए, सब छोड़ करके जाना पड़ेगा। और क्या लेकर तू, क्या लेकर तू आया जगत में, और क्या लेकर तू जाएगा? कुछ तो लेकर के आया है, कुछ लेकर हम नहीं जाएंगे। खाली हाथ में आए थे, मुट्ठी बन के आया तू, हाथ पसार के जाएगा। कंचन काया मिट्टी होगी, चर्चा होगी गली गली। बस इतना ही तक है, यही जीवन की सार है। आइए कथा में, गीता में भगवान जो कहते जा रहे हैं, ये हमें उपदेश देते जा रहे हैं। शायद इस कथा में आप लोग श्रवण किया, ये गीता में भगवान सब कहते जा रहे हैं। मत्तं परतरो नान्नात् किंचिदस्ति धनंजय, हे धनंजय अर्जुन, मुझ छोड़कर कोई परतत्व नहीं है। परतत्व माने श्रेष्ठ तत्व कुछ नहीं है। मत्तं परतरो नान्नात् किंचिदस्ति धनंजय, जो कुछ भी संसार में देख रहे हैं, मैं ही सब कुछ रूप में ही रहता हूं। जो कुछ भी देख रहे हैं इस संसार में, मुझे छोड़कर कोई वस्तु अस्तित्व नहीं। जो कुछ देख रहे हैं आप इस संसार में, भगवान छोड़कर कोई वस्तु है ही? इसे कहते हैं मत्तं परतरो नान्नात् किंचिदस्ति धनंजय, जो कुछ देख रहे हैं। देखो गीता में भगवान पांच तत्व के बारे में बता रहे हैं। आइए कथा में क्या क्या पांच तत्व बताया, ईश्वर, जीव, प्रकृति, काल और कर्म। ये पांच तत्व के बारे में बताया गया। जितने भी गीता हम अध्ययन करें, अनुशीलन करें, मंथन करें, पांच तत्व के अलावा छह तत्व नहीं है, केवल पांच ही तत्व बताया गया। पहले तत्व क्या बताया, ईश्वर, भगवान शब्द जिसको हम कहते हैं, ईश्वर शब्द कहा जाता है। संस्कृत में विपरीत शब्द होता है, ईश्वर शब्द होता है, और एक शब्द होता है क्या, विपरीत शब्द क्या होता है, नश्वर शब्द होता है, माने नाश। ईश्वर शब्द क्या होता है, जो कभी विनाश नहीं होता है, वो ईश्वर है। और सर्व नियंत्रक कहा जाता है, ईश्वर शब्द की और एक अर्थ होता है संस्कृत में नियंत्रक, द सुप्रीम कंट्रोलर, वो भी ईश्वर है। जो विनाश नहीं होता है, नित्य सर्व सर्वदा रहते है, सब कुछ चले जाने पर भी जिसके अस्तित्व नित्य ही रहता है। आज हम इसे जो देख रहे हैं, बिल्डिंग देख रहे हैं, पेड़ देख रहे हैं, जो कुछ भी देख रहे हैं, ये एक दिन क्या हो जाएगा, विनाश हो जाएगा। जो कुछ संसार में हम देखे जा रहे हैं, इस संसार में जितनी भी वस्तु है वो क्या है, सब विनाशशील है और टेम्पोरारी, आज है काल नहीं रहे। यह तो हमारे शरीर है, क्या गारंटी है
कल तो आप जीवित रहोगे, ये भी गारंटी नहीं है। कोई गारंटी नहीं है कल हम जीवित रहें अथवा नहीं रहें। इस शरीर में मैं हूं इसलिए अभी मैं बोल रहा हूं, और इस शरीर से मैं जो आत्मा चली जाती है तब एक सेकंड में सब नष्ट। मेरे कहने की तात्पर्य, इस संसार में भगवान छोड़ करके, इस सब छोड़ करके जो भी वस्तु हम देख रहे हैं ये सब क्या है, विनाशशील है, परिवर्तनशील, टेम्पोरारी एंड चेंजेबल, टू थिंग्स, टेम्पोरारी एंड चेंजेबल। देखो हमारे शरीर भी प्रति क्षण क्षण में एवरी सेकेंड परिवर्तन होते जा रहे हैं। हम एक दिन छोटा बालक था, फिर युवा हो गया, फिर वृद्ध हो गए, फिर एक दिन इस शरीर को हम छोड़कर के चले जा रहे, नष्ट हो जा रहे, परिवर्तन होते जा रहे। एवरी सेकेंड, एवरी मोमेंट ये हमारे परिवर्तन होते जा रहे हैं। इसलिए कहा जाता है इस संसार में जो कुछ भी है सब क्या है, परिवर्तनशील एंड चेंजेबल एंड क्षणस्थायी, टेम्पोरारी, चेंजेबल एंड टेम्पोरारी, यही सत्य। किंतु जो ईश्वर तत्व जो है वो सदा सत्य और सदा नित्य वर्तमान, इटर्नल एंड ट्रांसेंडेंटल, उसी की कहा जाता है ईश्वर, और सर्वनियंता कहा जाता है, सबके वो कंट्रोल। इसलिए भगवान कहते हैं मैं ही सब कुछ करता रहता हूं। जैसे काल मैंने कहा था, आप लोग भी जानते हैं, भगवान की इच्छा बिना एक पत्ता भी नहीं हिलेगा, नहीं, वही करता है सब, कराने वाले तो वही है, है? जैसे अभी हमारे भाई वो कीर्तन में कह रहे ना, ये प्रभु तुम करते हो, नाम किसका होता है, मेरा नाम होता है, है? बुद्धि देने वाला कौन है, वही प्रभु देते हैं, है? कराते कौन है, वही कराते हैं, है? एक यंत्र होता है और एक यंत्री होता है, है? यंत्र के चलाने वाले जो उसके यंत्री कहा जाता है, यंत्र तो मशीन वो काम करता है, किंतु उसके चलाने वाले दूसरे लोग होते हैं। ठीक उसी प्रकार जीव क्या है, यंत्र के भांति, और स्वयं भगवान उसको यंत्र को मनुष्य चलाते हैं, सब कुछ करने वाले वही है। ये तो मेरे कहने की तात्पर्य जो है, जो गीता में जो पांच तत्व के बारे में जो बताते जा रहा था, ये पहले तत्व क्या होता है, क्या बोला, डिड यू राइट, नो, ईश्वर तत्व, भगवत तत्व, जो विनाशशील नहीं, अविनाशी, जिसके विनाश कभी नहीं होता है, वो ईश्वर तत्व, जिसे कभी परिवर्तन नहीं होता है, आज भी है, काल भी है, वही राम कृष्ण, आज से ना जाने कितने हजार साल पहले भगवान रामचंद्र, भगवान कृष्णचंद्र आए थे इस संसार में, लीला रचाया, और उसी प्रकार ये नित्य ही है उनके धाम, अप्राकृत धाम नित्य कहा जाता है। ये जड़ जगत जो देख रहे हैं ये परिवर्तनशील, ये नष्ट हो जाता है। एक होता है चित्त धाम का, जिसको संस्कृत में कहा जाता है चित्त धाम, ट्रांसेंडेंटल धाम जिसे कहा जाता है, वो चित्त धाम में नित्य भगवान विराजमान होते हैं, वहीं पर नित्य ही रहते हैं वहीं पर, और ये संसार के परिवर्तन से क्षणस्थायी, इसलिए ईश्वर तत्व कहा गया। और दूसरी तत्व क्या है, जीव तत्व, ईश्वर जीव, जीव क्या है, भगवान के अंश कहा जाता है, मामी वंश जीव लोके जीव भूत सनातन, गीता में भगवान कहते हैं ये अर्जुन जीव के बारे में सुनो, जीव क्या तत्व है, क्या जीव, वो भी भगवान की भांति सनातन है, किंतु भगवान और जीव में थोड़ा अंतर आपको समझना पड़ेगा, डिफरेंस क्या है,
भगवान के कहा जाता है विभु, बृहत कहा जाता है, और जीव क्या है माइनूट अनु, इतना ही आप समझाइए, समझने के प्रयास करें। भगवान वो बृहत तत्व है, बृहन शब्द से ब्रह्म शब्द निकले हैं, ब्रह्म शब्द भगवान के लिए प्रयोग होता है, बृहन धातु, ब्रिंग होती ब्रिंग हयती इति ब्रह्म, जो बृहद होते हैं उसके बराबर कोई हो नहीं सकता, नुआन इक्वल उससे अधिक कौन हो सकता, नहीं हो सकता। न तस्य कार्य कारण च विद्यते न तस्य जिदिकस्य दिश्यते परास्य शक्ति विविध स्वते स्वाभाविकी ज्ञान बल क्रिया च, उपनिषद में ऐसे लिखा गया, विष्णु पुराण में, उनकी भांति बराबर हो जाना संभव नहीं, इसलिए उपनिषद में कहते हैं एकमेव द्वितीयम्, मैं एक ही वस्तु अद्वितीय नॉन ड्यूअल, एक ही वस्तु एकमेव द्वितीयम्, न तस्य कार्य करंच विद्यते, उनके कार्य और इच्छा कौन जान सकते हैं, कोई नहीं जान सकता, वो स्वयं स्वेच्छामय पुरुष, स्वतंत्र इंडिपेंडेंस कंप्लीटली, वर्ड इंडिपेंडेंस, कोई किसी के ऊपर निर्भर नहीं करता है, उसी की भगवान कहा जाता है, वही ईश्वर तत्व है। और जीव अंश अविनाशी, तुलसीदास जी रामचरित मानस में भी लिखा गया, जीव क्या है भगवान के अंश कहा जाता है, जो आत्मा भी जो कहते हैं, उपनिषद में अनेकों श्लोक है, बलाग्रस्त भागस्य सतधा प्रवृतस्य भागो जीवस्य अनंतस्य कल्पति, अनेकों श्लोक हो गीता भागवत उपनिषद में ये सब दिखाया गया, ये जीव तत्व है, ईश्वर जीव प्रकृति, प्रकृति शब्द के अर्थ क्या है, प्रकृति के शब्द के अनेक अर्थ होता है, एक अर्थ कहा जाता है स्वभाव, नेचर जिसको हम कहा जाते हैं, इसलिए गीता में भगवान भी कहते माया दक्ष न प्रकृति स्वते सचराचरम हेतु उन्होंने कौन जगत भी परिवर्तते, इस संसार में जो कुछ भी देख रहे हैं ये सब प्रकृति करते जा रही है, कैसे कर रही है, माया दक्ष न मैं ही कराता हूं, तब प्रगति वो करती है, जैसे ऑफिस है, ऑफिस में एक व्यक्ति होता है जो ऑफिस की परिचालना करते रहते हैं, मैनेजर जिसको कहा जाता है, कंपनी के मैनेजर काम देखते हैं, सब सबको काम जो है बांट देते हैं मैनेजर है, किसको क्या काम करना है नहीं करना है, और स्वयं क्या करते हैं वो निरीक्षण करते हैं, क्या होते हैं ऑब्जर्वेशन करते हैं, ठीक काम से ठीक हो रहा है कि नहीं हो रहा है, सुपरवाइजर से कहा जाता है, सभी लोग उनके अनुगत्य में अंडर कंट्रोल सब काम कर रहे हैं, उसी प्रकार सूर्य उदित होता है, कहां पर उदित है, पूर्व काश में, पूर्व दिशा में सूरज उदित होता है, सनराइज इन द ईस्ट, ये किसके आदेश से सूर्य उदित होता है, भगवान की इच्छा से, दिन और रात जो कुछ भी देख रहे हैं, पृथ्वी जो जो कुछ भी करते जा रहे, भगवान कहते हैं माया दक्षिण अध्यक्षता अकॉर्डिंग माई गाइडेंस, माया दक्षिण प्रकृति जो कुछ भी करते जा रहे हैं सब मेरे हैं, हवा हैं चलते जा रहे हैं, या हवा करने से एक एक वस्तु के अधिष्ठात्री देवता की मानना चाहिए, हैं जैसे हम हवा करते हैं इसके अधिष्ठात्री देवता है, पृथ्वी कहने से पृथ्वी के अधिष्ठात्री देवता कहा जाता है, सारे देवता लोग अपने अपने कार्य में बहाल है करते जा रहे हैं, सूर्य ठीक समय उदित होता है पूर्व आकाश में पूर्व दिशा में, चंद्र ठीक समय उदित होता है अस्त होता है, दिन रात जो कुछ भी देख रहे हैं, प्रकृति की जो कुछ भी देखते जा रहे हैं, ये सब भगवान की इच्छा से नेचर से करते, इसलिए भगवान गीता में कहते हैं माया दक्षिण
प्रकृति स्वते सचराचरम, जो कुछ भी देख रहे इस संसार में ये प्रकृति के कार्य है। ईश्वर जीव प्रकृति काल और कर्म, मैं पांच ईश्वर जीव प्रकृति काल, काल क्या है टाइम, समय, समय अतीव बलवान है, समय के अनुसार सब कुछ फल हमें प्राप्त होता है, समय एक विशेष वस्तु है, समय होने पर हम फल प्राप्त करते हैं। जैसे पेड़ लगाई क्या साथ ही साथ फल प्राप्त हो जाता है, समय के अनुसार जैसे पेड़ फल देता है ठीक उसी प्रकार समय हमारे ऊपर चलते जा रहे हैं। हम जैसे कर्म किया उस कर्म के फल समय के अनुसार मुझे प्राप्ति होगा, अच्छी और बुरी। जैसे मैंने कभी जीवन में किसी के यदि कष्ट दिया मेरे जीवन में कष्ट आएगा, मैं किसी जीवन में किसी के यदि कुछ परोपकार किया किसी को सुख दिया मुझे सुख प्राप्ति होगी। एक उदाहरण देता हूं, समझ लोगे ना है, थोड़ी समझ लो। एक ऑफिस के बहुत सुशील मैनेजर था, सुनिए ध्यान से आप, एक ऑफिस के बहुत सुशील विद्वान धीर सुधीर सर्व प्रकार के गुण युक्त के मैनेजर थे, न किसी के प्रति कभी बुरी नजर डाल देते न किसी के प्रति कुछ बुरा काम करते, नित्य प्रत्यह अपने ऑफिस में जाते थे काम करते थे, ही वॉज वेरी ऑनेस्ट, काम करता था ऑफिस में, मैनेजर था ऑफिस का, बड़ी कंपनी का मैनेजर। एक दिन ऑफिस में गए कोई ऐसे ही उसके क्लाइंट कहते ना, थोड़ा ऐसे हट मिजाज के था, बात करते करते उनके क्लाइंट मैनेजर को थप्पड़ मार दिए, इतने बड़े ऑफिस के मैनेजर और सबके सामने वो उनको थप्पड़ मार दिया। देखो कितने असम्मान की बात हुई, मैनेजर एक शब्द भी नहीं बोले, कुछ नहीं बोले। मैनेजर इसलिए मानी मानी सोचने लगे हो सकता है पुनर्जन्म में किसी को मैंने ऐसे असम्मान किया वो आज मुझे प्राप्ति हुई। विद्वान व्यक्ति उसी के कहा जाता है हर परिस्थिति में अपने जो संभाल लेता है, यू अंडरस्टैंड, विद्वान उसके कहा जाता है, धीर व्यक्ति उसके कहा जाता है, सोबर पर्सन उसके कहा जाता है, ये हर परिस्थिति में अपने के जो संभाल लेते हैं, क्रोध प्रकाश नहीं करते है? देखो इतने बड़े मैनेजर सम्मानीय व्यक्ति और एक उनके क्लाइंट बात करते करते किसी तरह गुस्से हो मार, किंतु कुछ नहीं बोले, अच्छा किंतु जैसे भी हो हृदय में थोड़ा तो टीस तो पहुंचा, ये मुझे सबके सामने ऐसे किया। मैनेजर ने किया कि घर गए घर में बैठे कुछ बोले नहीं अपने पुत्री के, किसी को कुछ नहीं बोले, धीर संत हुए होकर के बैठे जैसे कुछ हुआ ही नहीं है, जैसे हमारे कपड़े में धूल लग गया हम धूल के जैसे झाड़ देते हैं ना, कुछ हुआ ही, किंतु कुछ भी हो अंतर हृदय में तो थोड़ा तो कष्ट हो। घर में गए खाने के लिए बैठे पत्नी के साथ कुछ बात होने लगे है, और पत्नी के साथ बात करते करते पत्नी बिगड़ गई, पत्नी ऐसे कोई ऐसे शब्द बोल दिया और फिर मैनेजर ने किया कि पत्नी को ऐसे एक चांटा मार, कि तो वो गुस्सा था ना, देखो भाई मैं ये करूं मारो मत, हमें उदाहरण दे रहा कि मत समझो जे भाई अपने पत्नी को मारना तो मैं पक्ष में नहीं हूं है? अच्छा चलो, पत्नी भी ऐसे सुशीला थी है, सती साधन थी, पति के ऊपर कुछ एक शब्द तक भी नहीं बोली, क्यों मुझे मारा क्या किया कुछ नहीं बोली, धीर शांत हो चलो। पत्नी घर पत्नी थोड़ा आगे बढ़े देखा क्या उनके बड़े बेटा बेटा बैठे हुए थे, बेटा के साथ कुछ बात करते करते
बेटा के ऊपर गुस्सा हो गया, बेटा पे मार चाटा, क्योंकि वो गुस्सा है ना भाई, देखो ये गुस्सा कहाँ कहाँ जा रहे हैं, बेटा को थप्पड़ मार, बेटा भी कुछ नहीं बोले अपने माँ के ऊपर, कुछ नहीं बोले वो बेटा। फिर आगे गए, बेटा देखा कि उनके छोटा भाई बैठा हुआ था, भाई के साथ कुछ बात होते होते गुस्सा आ गया, उन्होंने छोटे भाई को ये शांटा मार दी, थप्पड़ लगे, भाई ने कुछ नहीं बोले, बड़े भाई के ऊपर कुछ नहीं बोले, भाई भी ऐसी था, बहुत सरल था, गुस्सा तो हो गया भाई, बड़े भाई क्यों मुझे मारा, थोड़ा हृदय में थोड़ा तो आया, तो देखा कि अब घर से बाहर आ गया, छोटे भाई घर से बाहर आ गया, देखा एक कुत्ता जा रहा है, भाई गुस्सा आ गया ना, वो भाई ने किया कि छोटे भाई ने कुत्ता को देखते मार दिया, एक लात जोर से लात मारी, कुत्ता काऊ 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 करके दौड़ने लगे, तो देखा एक व्यक्ति रास्ते से जा रहे थे, कुत्ता ने किया कि उसको थप्पड़। इतने समय एक संत महात्मा पधारे, तो जो व्यक्ति रास्ते में जा रहे थे वो संत महात्मा के कहने लगे, भाई कुत्ता मुझे क्यों काटा, ये बात मैं तो कुत्ता क्यों मारा, मेरे क्या है कर्म। संत महात्मा दिव्य दृष्टि से कहने लगे, भाई तुमने ऑफिस में इसको मारा था, समझ में आया, देखो वही कुत्ता ही तुम्हारे आज कर्म के रूप में आकर के तुमको काटा। बोलो वृंदावन बिहारी लाल की। मेरे कहने की तात्पर्य क्या है, इस संसार में हम कभी कभी दूसरे पर दोष लगाते हैं, या तो भी दोष भगवान पर लगा देते हैं, भगवान मेरे जीवन में ऐसे क्यों हुआ, मैंने तो किसी के कभी कष्ट नहीं दिया, मेरे क्यों हुआ, मेरे साथ ऐसे क्यों हुआ। यदि आपके घर सामने कुछ भी अनहोनी हो जाए है? आप कहां पर दोष लगाते हो, यू अंडरस्टैंड, इफ एनीथिंग इज हैपेंड इन योर हाउस बट यू नो लाइफ, देन यू ब्लेम टू हूम, यू ब्लेम टू गॉड, यू ब्लेम टू लॉर्ड, ओ लॉर्ड आई डिड नॉट परफॉर्म एनीथिंग, व्हाई हैपेंड दिस, बट यू फॉरगॉट। देखो वही व्यक्ति जो ऑफिस के मारा था, वही कर्मफल कुत्ता के ऊपर आ गया, और कुत्ता ने तुमको क्या किया, किंतु वो तो सोचा ही नहीं कब तक, के दिन तक चला गया, मैं तो कहीं तो बस जल्दी बता दिया ना, सोचा दिया एक दिन में एक सेकंड में घर से जा रहे, किंतु कर्मफल देखो घूमते घूमते कहां पर आ रहे हैं। गीता में इसी की कहते जा रहे हैं, कर्म की फल इसी पर, कर्मणा गहना गति, गीता में भगवान स्पष्टीकरण कर दिया कर्म के फल हमें कितने गंभीर है और कहां कहां तक फलीभूत होते जा रहे हैं, चलते जा रहे हैं। हम दूसरे को दोष लगाते हैं, जब हमें धन प्राप्ति होता है तब कहते हैं मैंने किया, मैंने परिश्रम किया मुझे प्राप्ति हुई, जब धन चला जाता है तेरे लिए सब धन से हो गया, यहां तो पत्नी के कहा जाता है तेरे साथ विवाह हुआ ना इसलिए मेरा भाग्य की दोष हुआ, इसलिए मेरा सब चला गया, जब से तेरे साथ शादी हुई। अच्छा बहुत लोग लगाते कि नहीं लगाते, बोले तेरे साथ शादी होने के, जब झगड़ा होता है ना पति पत्नी के झगड़ा होता है, तुम्हारे साथ शादी होने के साथ मेरा सारे भाग है, और जब पैसा जब मिला तब तक कहने की पत्नी तेरे साथ विवाह होने के तो मेरे इतने धन आ रहे, वो बात नहीं बने, कहता मैंने परिश्रम किया इसलिए इतने धन आ रहे हैं, तो उसमें तो कहना पत्नी तेरे साथ विवाह होने के मेरे भाग खुल गए, इतने ही बोलते, किंतु देखो इस संसार की सब हमारे कर्म के अनुसार पूर्व पूर्व जन्म में जैसे जैसे हमने कर्म किया वो कर्म की फल अच्छी और बुरी जो है काल के अनुसार वो क्या होता है, फलीभूत होता है, आ जाता है समय के अनुसार, आज नहीं काल नहीं हजार अनेक जन्म के बाद वो फल कभी ना कभी आएगा, और दुख और सुख के रूप में उसके लिए तुम्हें तैयार होना चाहिए। इसलिए गीता में कहते हैं काल के ऊपर भी एक निर्भर करता है, ईश्वर जी प्रकृति काल और आगे जाकर कर्म है, इसके बारे में कल, क्योंकि समय हो गया ना, यह तो विमान।
सुपर भक्ति विदांत वन महाराज की जय। श्री गुरुदेव की जय। अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय। साधु संत भक्त वृंद की जय। हरि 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 बोल। सो मेंशन हमें vandaag een tweede dagdeel van het Bhagavad-gita seminar bijgewoond, waarbij we heel wat tattwas behandeld hebben, Ishwar tattwa. En mijn Guruji heeft vandaag een helikopterview gegeven over alle tattwas, heeft een klein beetje geraakt. En we zullen al deze tattwa, deze waarheden, de komende dagen nog verder uitzetten, zodat er veel meer begrip komt en veel meer duidelijkheid komt en heel veel kennis tot ons komt, waarbij we de eindconclusie van de Bhagavad-gita nog beter kunnen begrijpen en iets mee kunnen doen en het liefst ook kunnen praktiseren. Maar eerst is kennis nodig en van kennis kunnen we naar Gyan, van Gyan kunnen we naar Vigyan komen. Dus daarom nodig ik u uit om de komende 3 sessies zeker bij te wonen. Morgen is er een hele belangrijke sessie, de creatie. En de ervaring leert, wij doen al meer dan 5 jaar seminars, dat mensen de 3e dagdeel het meest interessante dagdeel vinden, omdat daar alles heel netjes, chronologisch uiteen wordt gezet en visueel wordt gemaakt. Hoe praktisch die in elkaar zit, wat Bhagwan gecreëerd heeft, waar wij geboorte hebben genomen, waar de Devi-Devatas wonen, wat zelfs Brahma-Jyoti is, waar mensen denken dat Bhagwan vormloos is, waar de atmosfeer van vormloosheid ontstaat en wat er boven in de spirituele wereld, hoe dat helemaal opgebouwd is en waar Bhagwan zijn huis en naam is. We gaan het allemaal uiteenzetten, waardoor jullie een hele goede beeld krijgen. En terugkijken naar Bhagwaanse woorden, hoe Bhagwan aangeeft, Sri Krishna aangeeft, waar we ook doen, wie we aanbidden, is ook, als we graag naar Hawaii willen, dan moeten we Hawaii gaan aanbidden, informatie gaan halen, dan gaan we naar Hawaii, we gaan niet daarna naar een andere plek. Het is niet zo dat je in Hawaii bent en hetzelfde plek ook India is. Je kan het niet zeggen, oh, ik ben in Hawaii, dus ook in India. Alles is een bestemming, zeg maar. Maar begrijp dat als je eenmaal mijn dham hebt bereikt, dat we nooit meer geboorte hoeven nemen, dat we een eeuwige bestaan als Sanatan Dharam, waar Sanatan Dharam voor staat, dat we dat werkelijk kunnen realiseren. Maar hoe en op welke manier, dat gaan we de komende dagen verder aanwezen. Vandaag zijn we een beetje uitgelopen, ik wil eigenlijk met een bhajan eindigen, maar we gaan vanaf morgen dat proberen meer in de tijd te houden en dat we dat gewoon netjes volgens de programmering alles kunnen kortzetten. Sorry? Heel kort een paar mededelingen. Morgen begint de avondvierdaagse. Een heleboel mensen kwamen aan ons toe van pas erop, let op. Dus kijk even welke route is afgesloten en hoe je hier naartoe komt. En dat je dus op tijd vertrekt. Iets anders, vandaag zijn we begonnen. Normaal doen we elk jaar bij de inloop doen we vraag- en antwoord sessies. Omdat we korte tijd hebben. Normaal doen we in Nederland 1 seminardag, duurt 3 uur. En dan 5 weken lang hebben we seminars. Dus er is heel veel ruimte voor vragen en antwoorden. En dat hebben we hier helaas niet. Maar we zijn een beetje creatief daarin. Dus tijdens de inlooptijd doen we vragen en antwoorden. Mochten jullie vragen hebben, neem ze mee, schrijf ze op. Mocht je vanavond naar bed gaan, morgenochtend wakker worden en je hebt opeens een vraag, schrijf het gewoon op en stel het ons. En Vijay die zal tijdens de inloop, dus tussen 5:30 en 6:00, is er dus ruimte voor vragen en antwoorden. Daarnaast hebben de mensen die nog niet hun naam hebben geregistreerd, want er waren een aantal mensen wat later binnen, de handout sturen we op. Dus als je je e-mailadres achterlaat, kan gewoon bij een van ons. Daarachter staat Sharika, kun je even zwaaien. Met gestreept t-shirt zijn het alle aanmeldingen. Dus mocht je je naam niet hebben geregistreerd vandaag en je wil wel de handout ontvangen, kan je je even bij haar melden. Tot slot, iedereen die een vertaalapparaatje heeft gekregen, geef ze alsjeblieft terug, zodat we ze morgen weer kunnen gebruiken. En vandaag wil ik even onze Mousie in het zonnetje zetten, want zij heeft de samosa's voor ons, voor al onze 170 man vandaag gebakken. Dus even een applausje voor Mousie. En ook het hapje van gisteren. Nou, we danken jullie allemaal voor jullie komst van de 2e dag. En tot slot, de ervaring leert, morgen is het totale creatie. Het is eigenlijk een reis die je maakt met een apart programma, wordt het gepresenteerd met Prezi. Een soort reis door de materiële en spirituele wereld. Het is echt een van de mooiste sessies van het hele seminar. Dus we nodigen jullie van harte uit
ondanks die avondvierdaagse, ondanks alle moeilijkheden om hier te komen, zien we jullie graag morgen terug. Zien we met jullie rente ben naar Hajiki. Bedankt.